सांगमाने महिलाटी झीटी को पचारा कि झील मो पुओ को देखी से कड़े जाए आसिले गाड़ी स्टार्ट कर सामान से समय से झीटी रागिगला से कहला कि तू तो गोटे भिकारुणी परिका देखा जाऊ तो पाखक गाड़ी केउठा को आसो सांगमान से समय से महिलाटी कहला कौन तू भी तो माँ को यहीपरिका कथा तो माँ बयसर मु सांगमान से समय से झीटी आहरी आईगला तापर से कहला कि तो पाखे गाड़ी केउठार आसो तू तो गोटे 7-8 हजार टंकार मोबाइल धरचु आ समय 800 टंकार गोटे लुगा पिंधु सांगमान से समय से महिलाटी कहला कि क्या भी लुगारू जज करा जाए कि सी धरी ना कर सांगमान से समय से महिलाटी कहला कि हौ रह मो पुओ को मुझे सामान से समय से कल कला सामान से जगह तो तार पुओ आसीगला ता पुओ कहला कि हाँ माँ कौन होला ता माँ कहला कि देख तो क्लाइंट मैंने मत केमी कौन से कौन हम भिडियो देखिया तुम जब महादेव प्रकृत भक्त देव भिडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में हर महादेव निश्चय लिख सांगमान से पिलाटी कहला कि मो माँ होती कंपानी मालिकाणी मो माँ को एमती कहवाटा भूल है सांगमान से समय से झीटी हाथ जोड़ी क्षमा मागिला।